नमस्ते दोस्तों, आप सभी को हमारे चैनल कुमार म्यूजिक में स्वागत है। आज बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक लेके आया हूँ आप लोग के बीच में। तो जैसा कि आपने देखा होगा, बैनर में ही पता चल गया होगा कि आवाज़ कैसे खोले। संगीत में आवाज़ खोलना बहुत ज़रूरी है। जब तक आपकी आवाज़ नहीं खुलेगी तो आप गायकी नहीं कर पाएंगे। हाई पिच पर हाई नोट में गाना नहीं गा पाएंगे। तो आवाज़ खोलने के लिए रियाज है। जब तक रियाज नहीं करेंगे तो आप आवाज़ नहीं खोल पाएंगे। चलिए, उससे पहले मैंने कुछ अलंकार दिए थे, तो उसको धा में दिया था। अब धीरे धीरे करके उसको लय को बढ़ाना है। लय को बढ़ाना है और एक अलंकार आज फिर मैं देने जा रहा हूँ। तो आइए, पहला अलंकार को मैं बता देता हूँ लय किस तरह से बढ़ाना है। जैसा कि आपको लय में बता रहा हूँ, धा में दिया था। अब इसी को दोगुन करना है। सारे और इसी तरह से फिर इसको चौगुन करना है। सारे इस तरह से लय को बढ़ाते जाना है। और आप नोट कर लें, एक अलंकार और देने जा रहा हूँ। कॉपी पेन निकालें, नोट कर लें। दूसरा अलंकार है सा सा रे रे गा गा पा पा धा रे रे सा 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 रे रे गा गा पा पा मा गा गा रे रे सा सा। इस अलंकार को करके लाना है, इसको तैयार करना है। आप लोग का इलेक्शन में रह गया, इसे ज़रूर कीजिएगा। और आपके लिए एक और बता दूं, जिनके पास हारमोनियम नहीं है तो मोबाइल में भी हारमोनियम आती है। आप प्ले स्टोर में जा करके डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ से रियाज कर सकते हैं। और उससे भी तो मोबाइल में ऐप आता है तानपुरा करके, उसे एक स्पीकर ले लें और स्पीकर में 1500 1000 रुपये में आ जाएगा आपके पास एक स्पीकर, और अच्छी ब्रांड की। और उसमें ले करके कनेक्ट करके उससे भी आप रियाज कर सकते हैं। और हारमोनियम ले ले तो और अति उत्तम है। तो चलिए, एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप लोग से कि हमारा चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एवं बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। और दूसरे लोगों तक भी आप वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों में, ताकि उनको भी लाभ मिल सके और हमारी वीडियो का जो भी है नोटिफिकेशन बेल दबाने से आप तक पहुंच सकेगी। इसलिए बेल आइकन को भी आप ज़रूर दबाएं। चलिए अब मेन टॉपिक पे आते हैं।
आवाज़ कैसे खोलें। तो आवाज़ खोलने के लिए जो मैंने अलंकार दिए हैं उसी को आकार में करना है। ध्यान रखना है आ ना हो, आ हो। आ का आकार मतलब आ निकलना चाहिए, सीधी आवाज़। तो कुछ इस तरह से है, देखें। सा पहले स्वरबद्ध में बोलेंगे, उसके बाद फिर आकार करेंगे। तो आइए, सा रे गा मा आ रे सा रे गा पा मा गा रे सा इस तरह से दोनों अलंकार को कीजिए। आपकी गारंटी है कि आवाज़ आपकी खुलेगी। करत करत अभ्यास जड़मत हो सुजान, रसरी आवाजात शिलपट देत निशान। अभ्यास करेंगे इसका लाभ जरूर मिलेगा। तो चलिए, आप लोग को बीच से मैं विदा लेता हूँ। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। ओके बाय, टेक केयर, थैंक यू।